23 अप्रैल 2025। अभी हम हैं अटल टनल के नॉर्थ पोर्टल पर और शाम के बजे है 6:30 और आप देख सकते हैं यहाँ का वेदर। हल्की हल्की बारिश हो रही है और बारिश के साथ हल्की हल्की बर्फ़ भी आ रही है। और आप यहाँ देख सकते हैं बहुत से टूरिस्ट हैं जो कि फ़ोटो शूट कर रहे हैं अभी। तो मनाली की ऐसी अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।